खर्राटे आना सही है या गलत? अधिकतर लोगों को लगता है कि खर्राटे आने की वजह थकान है, इसलिए लोग इसे अनदेखा कर देते हैं। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट ही खर्राटे आने का मुख्य कारण है। खर्राटे आने के और भी मुख्य कारण ये भी हैं कि नाक की हड्डी का टेढ़ा होना और उसमें मांस का बढ़ जाना, जिससे सांस लेने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है। इसी कारण सांस के साथ आवाज भी आने लगती है। वजन का बढ़ना भी खर्राटे आने का मुख्य कारण हो सकता है। कई बार सांस लेने वाली नली संकरी और कमजोर होती है, जिस वजह से सांस लेते समय आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और सांस लेने के साथ आवाज आने लगती है। इन बातों को भुला के हमें खर्राटे आने का एक शुभ संकेत यह भी मिलता है कि हमें बहुत ही गहरी नींद और अच्छी नींद आई है। खर्राटे हमेशा गहरी नींद में आते हैं और खर्राटे हमें खुद भी पता नहीं चलते हैं। थैंक यू।